अरे यार अब ये कैसे पार करूं? ये ट्रेन कितनी हिल रही है। मैंने पार किया और ये मैं अलग हो गया तो ओहो, मेरे को तो बहुत डर लग रहा है। एक काम करता हूँ, थोड़ा पीछे चलता हूँ और जोर से जब मारूंगा 3 2 1। हाँ हो गई पार, बच गया मैं। ये ट्रेन वाले भैया ये चाय बेच के कितने पैसे कमा लेते होंगे यार। ट्रेन में होंगे कम से कम 1000 लोग और 10 रुपए की एक चाय। 300 लोग भी पियेंगे तो 3000 रुपए तो एक दिन के हो गए। कमाल है। हम यहाँ यूं ही पढ़ाइयाँ करे जा रहे हैं। 25,000 की जॉब नहीं लगती मुश्किल से। क्या बात है यार, हेयर ड्रायर की जरूरत ही नहीं है, सारे बाल सीधे हो गए। उई, खंबा आया था, मेरे लग जाता तो, मैं गिर जाता तो। इसे फटाफट बंद कर देता हूँ। चलो बच गया, अब नहीं आऊंगा, अब नहीं आऊंगा।